हेलो गुड इवनिंग दोस्तों। तो कैसे हो आप लोग? आज हम लोग मिल रहे हैं मैकेनिकल वेंटिलेटर के लेक्चर नंबर पार्ट 2 में। और इसमें हम लोग डिकोड करेंगे कि नॉन इन्वेसिव वर्सेस इन्वेसिव वेंटिलेशन क्या होता है और डिफरेंट मोड्स ऑफ वेंटिलेशन क्या होते हैं। क्योंकि पिछले लेक्चर में जो है दोस्तों हमने डिफरेंट मोड्स को पढ़ा था। उसके कब हम मोड्स को सिलेक्ट करेंगे और उसका जो वेरिएबल पार्ट रहेगा वो क्या रहेगा और जिसका नॉन वेरिएबल पार्ट रहेगा वो क्या रहेगा, ये हमने पढ़ा था अच्छे से। तो आज का जो लेक्चर है वो उससे आगे का लेक्चर होने वाला है। आई होप कि पिछला लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। फर्स्ट ऑफ ऑल, डिकोडिंग नॉन इन्वेसिव सपोर्ट। तो जब भी आप वेंटिलेशन का पार्ट पढ़ते हो तो दो पार्ट होते हैं, नॉन इन्वेसिव एंड इन्वेसिव मेथड। तो जो नॉन इन्वेसिव सपोर्ट है वो कब देंगे और उसके मोड्स क्या होंगे उसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो इसका मोड जो होगा वो होगा सीपैप और बाईपैप। सीपैप का फुल फॉर्म होता है कंटिन्यूअस पॉजिटिव प्रेशर एयरवे प्रेशर, और बाईपैप का जो फुल फॉर्म होता है उसका होता है बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ये दोनों जो है ये विनिंग मोड में भी यूज किया जाता है, नॉन इन्वेसिव सपोर्ट में भी यूज किया जाता है। तो जो सीपैप का मैकेनिज्म होता है दोस्तों वो क्या होता है, तो डिलीवर्स वन कंटिन्यूअस बेसलाइन प्रेशर थ्रू आउट द एंटायर ब्रीदिंग साइकिल। तो ये क्या करता है, ये कंटिन्यूअस बेसलाइन प्रेशर जो है वो इंटायर पूरे ब्रीदिंग साइकिल, जितना देर तक ब्रीदिंग साइकिल चलेगा वो इंटायर जो ब्रीदिंग साइकिल होगा उसमें जो है वो एक कंटिन्यूअस बेसलाइन प्रेशर जो है वो पेशेंट को प्रोवाइड करेगा। अब इंडिकेशन इसका क्या है, मतलब कब हम सीपैप का यूज करेंगे। तो ये नॉन इन्वेसिव के लिए कर रहे हैं दोस्तों। तो इसमें ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में और माइल्ड रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में जो है हम सीपैप का यूज जो है वो करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। अच्छा, यहाँ डायग्राम में भी देखोगे दोस्तों तो डायग्राम में ये प्रेशर वर्सेस टाइम का डायग्राम है, और जितना भी टाइम के लिए हम यूज कर रहे हैं यहाँ कंटिन्यूअस एक प्रेशर हम जो है यूज कर रहे हैं। बल्कि जो बाईपैप है या बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर है इसमें हम क्या कर रहे हैं, तो इसमें हम इंस्पायरेटरी सपोर्ट दे रहे हैं और हम एक्सपायरेटरी सपोर्ट दे रहे हैं। तो इंस्पायरेटरी सपोर्ट को हम क्या बोल रहे हैं, आईपैप, और एक्सपायरेटरी सपोर्ट को हम क्या बोल रहे हैं, ईपैप। ये याद रखना है आपको, है ना। इंस्पायरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर और एक्सपायरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ठीक है, ये किसका हो गया, बाईपैप यानी बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर का हो गया। तो यहाँ देख रहे हो यहाँ पे एक बेस लाइन प्रेशर जो है वो जनरेट कर रहे हैं और यहाँ पे एक फुल लाइन प्रेशर जो है वो हम जनरेट कर पा रहे हैं। यहाँ पे भी है प्रेशर वर्सेस टाइम ग्राफ है। मैकेनिज्म इसका क्या है, तो प्रोवाइड टू डिस्टिंक्ट प्रेशर। आईपैप के लिए मतलब इंस्पायरेटरी के समय इंस्पायरेटरी सपोर्ट दे रहा है, उसके लिए अलग प्रेशर जनरेट हो रहा है, और एक्सपायरेटरी टाइम के साथ इसका अलग प्रेशर जो है वो जनरेट हो रहा है, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, एक्सपायरेटरी सपोर्ट। इसका इंडिकेशन जो है वो दोस्तों क्या है, COPD क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, और एडवांस नॉन इन्वेसिव सपोर्ट में हम इसका यूज करते हैं। तो आई होप आपका जो है वो सीपैप और बाईपैप दोनों पार्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट रहता है तो आप हमें जो है कमेंट कर सकते हैं अपना क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है फिजियोलॉजी, मतलब ऑक्सीजनेशन और वेंटिलेशन में क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो ये दोस्तों ये समझने वाला बात है, ये तार्किक जो है मतलब इंटेलेक्चुअल पॉइंट है एक प्रकार से, कि ऑक्सीजनेशन मतलब जनरल O2 डिलीवरी जो है वो क्या है और वेंटिलेशन क्या है। तो जब भी हम जैसे क्या है कि पेशेंट को कभी भी हम सपोर्ट दे रहे हैं, जैसे वेंटिलेटर कंट्रोल्स द O2 डिलीवरी, मतलब जो भी कंसंट्रेटेड ऑक्सीजन है, जो भी हम कंसंट्रेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो क्या कर रहा है, वेंटिलेटर कंट्रोल कर रहा है। एंड पी मतलब पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर भी है जो क्या कर रहा है, वेंटिलेटर कंट्रोल कर रहा है। नेक्स्ट है क्लिनिकल गोल क्या है, तो ट्रीट टाइप 1 रेस्पिरेटरी फेलियर, जिसको बोल रहे हैं हाइपोक्सिमिक रेस्पिरेटरी फेलियर, और जो ABG है उसको ट्रीट करना है, यानी नॉर्मली हमको क्या करना है, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन और जो SpO2 है उसे हमें नॉर्मलाइज करना है। तो ये ऑक्सीजन डिलीवरी या ऑक्सीजनेशन का पार्ट हो गया। वेंटिलेशन का पार्ट क्या हो गया, तो वेंटिलेशन में हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, कि यहाँ पे वेंटिलेटर जो कंट्रोल कर रहा है वो क्या कंट्रोल कर रहा है, तो रेस्पिरेटरी रेट, जो भी पेशेंट 1 मिनट में सांस लेगा, है ना, उसका रेट ये सेट कर रहा है, और टाइडल वॉल्यूम, है ना, जो भी मिनिमल
इंस्पायरेशन और एक्सपायरेटरी वॉल्यूम होगा, उसको ये जो क्या कर रहा है, सेट कर रहा है। नेक्स्ट है क्लिनिकल गोल क्या है, तो ट्रीट टाइप 2 रेस्पिरेटरी फेलियर। टाइप 2 रेस्पिरेटरी फेलियर को ये क्या करेगा, ट्रीट करेगा। और एबीजी टारगेट क्या है, तो नॉर्मल CO2 लेवल को हमें अचीव करना है, जो कि 35 to 45 mmHg होता है, एंड नॉर्मल पीएच को भी हमें क्या करना है दोस्तों, अचीव करना है, जो कि 7.35 to 7.45 होता है। नेक्स्ट है दोस्तों रीडिंग वेंटिलेटर ग्राफिक्स। तो यहाँ जो है दोस्तों प्रेशर टाइम कर्व है, हम उस समय से देखते हुए आ रहे हैं, प्रेशर वर्सेस टाइम ग्राफ है ना। तो ये प्रेशर वर्सेस टाइम कर्व है। ये क्या कर रहा है, तो ये डायग्नोस्टिक वैल्यू है, मॉनिटर एयरवे प्रेशर चेंजेस, ट्रैक्स पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर एंड कंफर्म्स द पीक लेवल। नेक्स्ट है फ्लो वर्सेस टाइम ग्राफ। तो ये क्या कर रहा है, जिसको हम बोल रहे हैं फ्लो वर्सेस टाइम कर्व। अच्छा, अब इसके साथ जो है आप ये जो ग्राफ्स बन रहे हैं इनको भी आप क्या करोगे, ध्यान दोगे। तो इसमें डायग्नोस्टिक वैल्यू क्या है इसका, तो ऑब्जर्व द स्पीड ऑफ इंस्पायरेटरी गैस डिलीवरी एंड इंश्योर कंप्लीट एक्सपायरेटरी फ्लो बिफोर द नेक्स्ट ब्रेथ। नेक्स्ट है वॉल्यूम वर्सेस टाइम ग्राफ दोस्तों। तो ये क्या है, वॉल्यूम टाइम कर्व। तो इसका डायग्नोस्टिक वैल्यू क्या है, तो कंफर्म्स द एग्जैक्ट टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम को हमें कंफर्म करना है, डिलीवर टू द लंग्स एंड चेक द पोटेंशियल एयर लीक इन द सर्किट। सर्किट में अगर कोई एयर लीक हो रहा है तो उसको हमें क्या करना है, कंफर्म करना है। नेक्स्ट है दोस्तों डायग्नोस्टिक ट्री अलार्म ट्रबल शूटिंग की बात करें तो इसमें अलार्म एक्टिवेटेड किन किन चीजों के लिए अलार्म एक्टिवेटेड होगा, तो हाई प्रेशर अलार्म। हाई प्रेशर अलार्म क्या करेगा, तो एयर वे रेजिस्टेंस हैज स्पाइक्ड। तो कह रहा है कि चेक फॉर ब्लॉकेज, मतलब आर देयर हेवी सिक्रीशंस, इज द ईटी ट्यूब किंक्ड, इज द पेशेंट बाइटिंग द ट्यूब, और इज देयर सीवियर ब्रोंकोस्पाज्म अकर। नेक्स्ट है लो प्रेशर अलार्म कब बजेंगे दोस्तों, तो सिस्टम प्रेशर हैज ड्रॉप्ड। कब ड्रॉप होगा, तो हैज अ पेशेंट हैज द सर्किट डिस्कनेक्शन, किसी कारण से जो सर्किट है ब्रीदिंग सर्किट वो डिस्कनेक्ट हो रहा है एटी ट्यूब से। इज देयर अ लीक इन एटी ट्यूब कफ और हैज एक्सीडेंटल एक्सुवेशन अकर्ड। नेक्स्ट है एपनिया अलार्म। तो नो ब्रीदिंग डिटेक्टेड। तो यहाँ पे क्या होगा, तो चेक रेस्पिरेटरी ड्राइव, मतलब पेशेंट हैज सीज स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग और इमीडिएट इंटरवेंशन और शिफ्ट टू मैंडेटरी मोड रिक्वायर्ड। नेक्स्ट है दोस्तों रिस्क और कॉम्प्लिकेशन क्या है मैकेनिकल वेंटिलेशन के, तो फर्स्ट ऑफ ऑल बैरोट्रमा। अब ये बैरोट्रमा क्या हो रहा है, तो लंग इंजरी हो रही है कॉज्ड बाय एक्सेसिवली हाई प्रेशर रिजल्टिंग इन अ न्यूमोथोरैक्स। तो बाहर से जो कैविटी है, कैविटी के थ्रू जो है प्रेशर जो है वो क्या हो रहे हैं, हमारे लंग्स पे ड्रॉप हो रहा है। और ये किसके वजह से हो रहा है, तो ये जो न्यूमोथोरैक्स हुआ है, तो थोरेसिक कैविटी में जो एयर कैप्चर्ड है उसके हाई प्रेशर से क्या हो रहा है, ये बैरोट्रमा हो रहा है। नेक्स्ट है वॉल्यूट्रमा। अब वॉल्यूट्रमा क्या है, तो अल्वुलर ओवर डिस्टेंशन एंड लंग इंजरी कॉज्ड बाय डिलीवरिंग एक्सेसिव टाइडल वॉल्यूम। यहाँ टाइडल वॉल्यूम के चलते ये चेंजेस देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी। ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी कब हो रही है दोस्तों, तो सेलुलर डैमेज विद इन लंग्स कॉज्ड बाय प्रोलॉन्ग एक्सपोजर ऑफ एक्सेप्शनली हाई लेवल ऑफ FiO2, मतलब हाई कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन जो है, या 100% ऑक्सीजन जो है आप जो है लगातार कंटिन्यूसली मोर देन 48 आवर अगर आप डिलीवर कर रहे हो तो इसके चांसेस जो है। नेक्स्ट है वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया। तो ये मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है दोस्तों। तो कह रहा है कि a severe hospital acquired infection developing after intubation and mechanical ventilation। तो अगर कोई भी पेशेंट इंटूबेटेड है, मैकेनिकली वेंटिलेटेड है, तो उसको वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया होने के चांसेस हाई है। नेक्स्ट है इन्फेक्शन कंट्रोल एंड द बैड प्रिवेंशन बंडल। तो कह रहा है आपको करना क्या होगा दोस्तों, तो चेंज द वेंटिलेटर सर्किट प्रॉम्प्टली इफ विजुअल स्वाइल्ड और कंटामिनेशन। अगर कोई आपको कंटामिनेशन दिख रहा है ना, कोई सिक्रीशंस दिख रहे हैं, तो आपको क्या करना है, तुरंत ही सर्किट को चेंज करना है। यूटिलाइज स्ट्रिक्ट स्टेराइल सक्शनिंग टेक्निक। नेक्स्ट है परफॉर्म रेगुलर ओरल केयर एंड यूजिंग क्लोरोहेक्सिडिन सॉल्यूशन। नेक्स्ट है मेंटेन रिगरसली हैंड हाइजीन बिफोर टचिंग द पेशेंट सर्किट और एलिवेट द हेड ऑफ द पेशेंट बेड टू 30 to 45 डिग्री। तो ये सारे प्रिवेंशंस हैं जिससे हमें जो है वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया से पेशेंट को हम बचा सकते हैं।
नेक्स्ट है तो वेनिंग एंड एक्सुबेटेंट पाथवे। तो फेज 1 क्या होगा, तो रेडीनेस यानी हीमोडायनेमिकली स्टेबल पेशेंट को देखना है, फुली कॉन्शियस होना है पेशेंट को, एडिक्वेट ऑक्सीजनेशन और मिनिमल सेटिंग्स और गुड स्पॉन्टेनियस रेस्पिरेटरी एफर्ट जो है वो पेशेंट को आना चाहिए। नेक्स्ट है ट्रांजिशन। ट्रांजिशन में क्या देखना है हमें, तो ग्रेजुअली रिडक्शन ऑफ सपोर्ट शिफ्टिंग फ्रॉम मैंडेटरी मोड्स वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन टू सपोर्टिव मोड SIMB मोड और PSAB प्रेशर सपोर्ट मोड टू टेस्ट रेस्पिरेटरी इंड्योरेंस। नेक्स्ट है एक्सटुबेशन, तो कर रहा है डेफिनेटिव फिजिकल रिमूवल ऑफ द एंडोट्रैकियल ट्यूब एंड फॉलोइंग सक्सेसफुल वीनिंग ट्रायल। नेक्स्ट है दोस्तों द क्लिनिकल कमांड चेकलिस्ट। तो डेली शिफ्ट स्टार्ट चेकलिस्ट में क्या करोगे आप, तो वेरीफाई सेंट्रल ऑक्सीजन एंड एयर सप्लाईज, एयर सप्लाईज जो भी आपका हॉस्पिटल में सेंट्रल सप्लाई होगा है ना, या जो भी आपके गैस सिलेंडर होंगे उनको आप जो है चेक करोगे। नेक्स्ट कंफर्म सर्किट इंटीग्रिटी, मतलब नो लीक्स और नो किंग्स आप चेक करोगे, कहीं भी जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट चेक ह्यूमिडिफायर वाटर लेवल एंड टेम्परेचर, टेस्ट हाई और लो प्रेशर एंड एपनिया अलार्म और वेरीफाई ET ट्यूब फिक्सेशन एंड कफ प्रेशर, स्ट्रिक्ट टारगेट 20 to 30 सेंटीमीटर ऑफ H2O। तो ये जो है दोस्तों ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, खास करके एम्स के लिए। ठीक है, कोर टीम रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी दोस्तों, तो एनेस्थीसिया टेक्नीशियन एंड नर्सिंग रोल्स प्रिपेयर द वेंटिलेटर, assist physician during intubation, troubleshoot circuit emergencies and monitor alarms and actively prevent infection। नेक्स्ट है सिंथेसिस एंड क्रिटिकल टेकअवेज में जो है फर्स्ट है डिफॉल्ट इनिशियल सेटिंग्स एंड गोल्डन रूल्स। तो इसमें क्या है, तो मोड्स में आप देखोगे तो VCB मोड या SIMB मोड, टाइडल वॉल्यूम 6 to 8 ml पर kg बॉडी वेट के हिसाब से आप कैलकुलेट कर लोगे, ये एक फॉर्मुलेशन से एक तरीके से ये भी आप याद रखोगे है ना। और रेस्पिरेटरी रेट 12 to 16 ब्रेथ एडल्ट्स के लिए है ना, बच्चों में इससे ज़्यादा होगा। पीप 5 सेंटीमीटर H2O और FiO2 100% इनिशियली और टाइट्रेटेड डाउन बेस्ड ऑन SpO2, मतलब जैसे जैसे SpO2 बढ़ता जाएगा SpO2 आपका फिक्स हो जाएगा 98 to 100%, 95 से 100% के बीच। तो ये जो 100% जो O2 आप डिलीवर कर रहे हो इसको क्या करोगे आप, डिक्रीज डाउन कर दोगे। नेक्स्ट है गोल्डन रूल क्या है, तो ऑलवेज ट्रीट द पेशेंट नॉट द मॉनिटर, इमीडिएटली इन्वेस्टिगेट अलार्म एंड सिक्योर द एयरवे और मेंटेन टारगेटेड SpO2 इन बिटवीन 95 to 100%। तो ये जो 95 to 100% है ये भी एम्स पूछा जा चुका है लास्ट टाइम एग्जाम में। द अल्टीमेट गोल, तो मास्टरिंग हार्डवेयर, physiological modes and infection control to safely reduce the work of breathing, optimize gas exchange and improve patient survival। तो ये रहा आपका दोस्तों कंप्लीट लेक्चर। आई होप कि आपको सारे लेक्चर जो हैं वो पसंद आए होंगे और हमारे कई सारे ऐसे टॉपिक्स जो हैं जो डायरेक्टली MSc और BSc के सिलेबस से टारगेटेड हैं और ये उन बच्चों के लिए हैं जो कई ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे बच्चे हमें बोलते हैं कि सर हमारे यहाँ कोई फैकल्टी नहीं है। तो अगर ऐसा है कि कई ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जहाँ पे फैकल्टी नहीं है और आप हमारे वीडियो को देख रहे हो तो आपके कहने पे मैं संडे को आपका एक लेक्चर प्लान कर सकता हूँ। आप हमारे से गूगल मीट पे या यूट्यूब पे लाइव जुड़ सकते हो, लेकिन उससे पहले जो है आप हमें कमेंट करके और अपना लोकेशन, अपना इंस्टीट्यूशन का नाम और अपना टॉपिक जो है वो बता सकते हो। तो थैंक यू दोस्तों, और आई होप कि सारे लेक्चर आपको बहुत पसंद आ रहे होंगे। बने रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को भी सपोर्ट करते रहें। मिलते हैं नए वीडियो में, नए दिन, नए लेक्चर के साथ। थैंक यू।